दोस्तों, मैं आपका भाई मोहनीश इब्ने आज़म आप सबका खैर मकदम करता हूँ, स्वागत करता हूँ। मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि आप एयर प्रेशर आप अपने गाड़ी के आगे पीछे के रेयर फ्रंट टायर्स में किस तरह एयर प्रेशर मेंटेन कर सकते हैं। ये PSI है, दैट इज पर स्क्वायर इंच। तो इसमें अगर आपको आपके स्कूटर का या बाइक का टू व्हीलर का टायर को अगर आपको फ्रंट टायर को भरना है तो आपको यहाँ पे 30 लेना होगा। ये यूनिवर्सल प्रेशर 30 होना चाहिए। और ये ओके बटन आपके मॉनिटर में आपके टारगेट को सेट करेगा। मोर से आप यहाँ पे प्रेशर बढ़ा पाओगे और लेस से प्रेशर कम कर पाओगे। अब मैंने ओके दबा दिया, ये सेट हो गया। अब जैसे ही आप सेट कर लेते हो आपको टायर का नोजल ढूंढना है इस तरह। देखिए, ये टायर का आपने नोजल ढूंढ लिया। ये टायर का नोजल ढूंढने के बाद आपको इस तरह ऐसा प्रेशर लगाना है। जब आप प्रेशर लगाएंगे तो वहां पे बीप करके बजेगा जब प्रेशर पूरी तरह हो जाता है। देखा आपने, आगे 30 का प्रेशर मिल गया। अब हम रेयर टायर में 35 का प्रेशर डालने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने 35 सेट किया और मैंने ओके दबा दिया। अब मैं रेयर टायर के पास जा रहा हूँ, फिर से रेयर टायर के नोजल को ढूंढ रहा हूँ। रेयर टायर का नोजल, यहाँ पे एक बात का ख्याल रखना, साइलेंसर अक्सर गर्म होता है, तो आप रेयर टायर के नोजल को ऊपर साइड ढूंढें। इस तरह आपको ढूंढने से आपके साइलेंसर पे बचने से बहुत मदद मिलेगी। पर जब आप नीचे से हाथ लगाएंगे तो साइलेंसर पे आप जल सकते हो। तो इस तरह, अब इसका नोजल जो है साइड नोजल है, तो साइड नोजल के लिए इस तरफ से आप नोजल को ऐसा प्रेशर लगाएं और इस तरह ऐसा दबाएं। जब इस तरह आप ऐसा दबाएंगे तो वहां पे स्क्रीन पे आप देख पाएंगे, देखिए बराबर से एयर फिल हो रहा है और एक जोर से आपको साउंड आएगा। इसका मतलब ये है कि बराबर से एयर फिल हो गया है। और एक सबसे सिंपल टेक्निक, मानता हूँ ये चीज़ हाइजीन नहीं है, आप कोशिश करें अगर आपको आसपास पानी दिखे तो इस कैप में, इस टायर के नोजल कैप में पानी लगा के इसे सील कर दे। और अगर पानी नहीं है तो आप अपने स्पिट को लगा सकते हैं, थूक को, पर हाइजीन रहने के लिए पानी का इस्तेमाल करें। फिर इसको इस तरह आप अप्लाई कर दें। जब ये आप अप्लाई करते हैं तो एयर कम से कम लीक होता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। मैं आपका भाई मोहनीश इब्ने आज़म, आप हमारा साथ दें। अस्सलामुअलैकुम, जय हिंद, जय महाराष्ट्र।